हेलो मेरे दोस्तों, गुड मॉर्निंग। तो आज अपना कने टोयोटा इटियोस है ये। तो यह टोयोटा इटियोस क्या खतरा है ये, आज वो थाने में चेक कराऊं। ठीक है, इंजन का माइना अल्ट्रासाउंड हो रहे, देखो बैकअप हो रहे फुल। जी आपनो संपर्क कहीं हो? अपनो संपर्क होयो के पर फेसबुक पर। फेसबुक पर। हाँ। तो कोई थाने बताया ये खुद ही કર્યા थे? ना ना मैं खुद आया हूँ। खुद आए थे? खुद मेरे पसंद से आया हूँ। तसल्ली है थाने मेरे से? बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। तो आने मेरे से तसल्ली है तो ये मेरे कन काम करवाना है ये गाड़ी को। तो सबसे पहले आना आप मीठी चाय पिलाइए, और मीठी चाय पिला के भी के बाद के माना से डिस्कस करेगा, भी के बाद में काम चालू करना। ओके भाई लोगों, फिर की पूरी टूटी पड़ेगी। देखो पूरा ट्रबो खत्म है। तो यह प्रॉब्लम है कि ट्रबो से ही है की शुरुआत। तो अब आगे देखा है कि मैंने क्या प्रॉब्लम आ, तो अभी अपा इंजन ने खिंडाना लग रहा था। क्या दिक्कत हो रही है? कि मैंने 3 नंबर पकड़े गई। तो और कौन कौन सी है? वगैरह इनकी चलेगी सारी पकड़ी, देखो लेकिन 3 नंबर जो है ना वो ज्यादा पकड़ ली क्रैंक की वजह ये ऑयल पंप भी टूटे पड़ेगी को। ऑयल पंप की जो है टूट गया, और इसकी वजह से जो है ऑयल। देखो भाई लोगों, रहना देखो कितना भयंकर निकल रहा है इंजन का मैंने। तो यह गाड़ी सूखी चाली है, तो इस वजह से यह प्रॉब्लम मिली है कि मैंने